रायपुर से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, जहां एक और बड़े घोटाले में अब कांग्रेस घिरती हुई दिख रही है। कस्टम मिलिंग घोटाले में कमीशन लेने के आरोप हैं। ईओडब्ल्यू की चार्जशीट में बड़ा खुलासा हुआ। बोरी और कार्टून में राजीव भवन जाता था पैसा। रिटायर्ड आईएएस अनिल टुटेजा, अनवर ढेबर पर वसूली का आरोप है। हर जिले में नियुक्त किए गए थे वसूली एजेंट। राजधानी के बड़े होटल्स में रकम जुटाई जाती थी, हर बार बदली जाती थी रुपए जमा करने की जगह। बोरी और कार्टून में राजीव भवन पैसा जाता था। 5000 पन्ने की चार्जशीट में सनसनीखेज खुलासे हुए हैं। तो रिटायर्ड आईएएस अनिल टुटेजा, अनवर ढेबर पर वसूली के आरोप हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ छत्तीसगढ़ स्टेट एडिटर डॉक्टर संजय हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संजय जी, आपसे समझना चाहेंगे, जो पैसा जमा होता था बोरी और कार्टून में राजीव भवन जाता था, हर बार पैसा जमा करने की जगह बदल दी जाती थी, क्या यही वजह थी शायद कि इसलिए इतना बड़ा घोटाला जल्दी पकड़ में नहीं आया? इस घोटाले की जड़ें और कहां-कहां तक हैं? देखिए, एक सुनियोजित घोटाला था जिसमें बड़े आईएएस के दिमाग लगे हुए थे, पॉलिटिशियन के दिमाग लगे हुए थे और इन लोगों ने बाकायदा जो है सरकारी धन का किस तरीके से अवैध रूप से उपयोग किया जाए, उसको कैसे अपने खाते में लिया जाए, इसके लिए इन लोगों ने प्लानिंग की और किया ये कि कस्टम मिलिंग के लिए जितने भी मिलर्स हैं उनको बढ़ा दी और जो रेट था उस रेट को बढ़ा दिया और उसके बाद प्रति टन उनसे वसूली की, जितना बढ़ाया गया था उसके हिसाब से। और ये राशि हर एक महीने वसूली होती थी। वसूली करने के लिए पूरे प्रदेश में एक तंत्र बनाया गया था अवैध लोगों का और वो तंत्र जो है पैसे की वसूली करता था और पूरे जिले से कलेक्ट होकर के राजधानी में होटल में वो पैसे आते थे और फिर वहां से उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता था। अलग अलग जो उसके हितधारक थे, अलग अलग जो उसके लाभार्थी थे, उन तक वो राशि पहुंचाई जाती थी। और उसमें से एक लाभार्थी कांग्रेस भवन भी था कि कांग्रेस भवन में पार्टी फंड के लिए पैसा अवैध तरीके से जाता था। राम गोपाल अग्रवाल जो कि तत्कालीन कोषाध्यक्ष थे, उनके पास और मिस्टर डहरिया जो कि वहाँ कांग्रेस भवन के कर्मचारी हैं, अकाउंटेंट, उनके पास वो पैसा रखा जाता था। ये पूरी चार्जशीट में जो है वो आया है सामने। 5000 रुपये का चार्जशीट है, उसमें सारी चीजों का खुलासा हुआ है। तो एक सुनियोजित भ्रष्टाचार शासन में बैठे हुए लोग किस तरीके से करते हैं, उसका एक बड़ा नमूना पहले से ही और भारतीय जनता पार्टी ने इसको बहुत ही तरीके से इस मुद्दे को चुनाव में उठाया, लोगों तक पहुंचाया और चुनाव में ही अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि जैसे ही उनकी सरकार आएगी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, तो इस पूरे मामले को बेनकाब किया जाएगा, इसकी जांच कराई जाएगी। और जांच हुई है और जांच में तमाम सारे तथ्य सामने आए हैं। जी अच्छा संजय जी, इसके अलावा पूर्व आईएएस अनिल टुटेजा इस पूरे घोटाले के मास्टरमाइंड बताए जा रहे हैं, उनकी कैसे भूमिका थी? देखिए, केवल इसी घोटाले की मास्टरमाइंड नहीं, अनिल टुटेजा न केवल जो ये घोटाला था, इसके राइस मिलिंग घोटाले का मास्टरमाइंड है, बल्कि इसके अलावा जो शराब घोटाला है उसका भी मास्टरमाइंड है। कई अन्य भ्रष्टाचार हुए हैं, उसका भी मास्टरमाइंड है। दरअसल पिछली सरकार में, भूपेश सरकार में अवैध पैसे किस तरीके से आए, इसका पूरा मास्टरमाइंड अनिल टुटेजा और सौम्या चौरसिया की टीम करती थी और उसको ऊपर से जो है संरक्षण और ज्ञान जो दिया जाता था वो तत्कालीन जो मुख्य सचिव थे पहले, पूर्व मुख्य सचिव विवेक ढांड, उनके द्वारा भी दिया जाता था। तो ये तीन मुख्य रूप से तिकड़ी थी और उसके बाद नीचे उसको क्रियान्वित करने वाले में जो ढेबर बंधु हैं, वो तमाम लोग हैं और फिर नीचे उसकी पूरी जो है टीम नीचे तक जाती है, जो पूरे, चाहे वो शराब घोटाले की बात हो, चाहे वो कस्टम मिलिंग घोटाले की बात हो या बाकी अन्य घोटाले की बात हो, सब में कहीं ना कहीं इन तमाम लोगों का दिमाग, चाहे कोल लेवी घोटाला का मसला हो, ये सारा मास्टरमाइंड अनिल टुटेजा ही और सौम्या चौरसिया थे। जी बिल्कुल संजय जी, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। और कुछ मेहमान भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बीजेपी से हमारे साथ प्रवक्ता राजकुमार राठी हैं और कांग्रेस से प्रवक्ता रुपेश दुबे हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहला सवाल मैं रुपेश जी आपसे ही कर लेता हूं, कितने और घोटाले देखने को मिलेंगे कांग्रेस शासन काल में? कभी शराब घोटाला, कभी गोबर घोटाला, कस्टम मिलिंग घोटाला,
अभी जो चार्जशीट आई है 5,000 पन्नों की, उसमें कई सारे खुलासे हो रहे हैं। किस तरीके से राजीव भवन पैसा जाता था बोरियों में और कार्टून्स में, इस पर क्या कहेंगे साहब? जी नमस्कार। जी। राठे जी नमस्कार। देखिए ऋषभ जी, भाजपा और ईडी एक सिक्के के दो पहलू हैं। जिस प्रकार से बार बार हमको ये कहना पड़ता है, और कहना पड़ना नहीं पड़ना है, पूरी तरह से प्रमाणित होती है। आप चार्जशीट में कांग्रेस के किसी भी नेता का नाम सीधे रूप से कहीं उल्लेख नहीं है। मात्र यह कह देना कि कांग्रेस भवन में बोरे में पैसा जाता था, ये पूरी तरह से भाजपा के द्वारा एक सुनियोजित स्क्रिप्ट लिखी जाती है, और कांग्रेस पार्टी को बदनाम करने की जो इनकी मंशा रही है, साजिश रही है, उसका ये जीता जाता एक छत्तीसगढ़ में और प्रमाण देखने को हमको मिल रहा है। देखिए, बार बार कांग्रेस को बदनाम करना भाजपा की नीति है। यदि चार्जशीट में कांग्रेस भवन का उल्लेख करना, और जिस प्रकार से तमाम हमारे मलकीत सिंह गेंदू जी ने ईडी को सुकमा के कांग्रेस भवन के बारे में दस्तावेज दिए थे, सारे बिल दिए हैं, कितने मटेरियल कब कब गिरे हैं, उसके बाद भी ईडी ने जो वहाँ तालाबंदी की जो कार्रवाई की, वो अपने आप में एक तरह से प्रशासनिक आतंक का पर्याय रहा है। और फिर से ईडी जिस प्रकार से कांग्रेस भवन में बोरियों में भर के पैसे जाते थे, अरे कांग्रेस भवन एक सार्वजनिक संस्था है, मुख्य मार्ग में है, और यदि इस प्रकार के कृत्य होंगे तो कोई जानेगा नहीं। लेकिन इन सब चीजों से भाजपा को बचना चाहिए और तथ्यात्मक और साक्ष्यपरक बातें करनी चाहिए। हवा में चार्जशीट पेश करके, बड़े बड़े मोटे मोटे चार्जशीट पेश करके अपने दायित्वों से ईडी। लेकिन रुपेश जी देखिए, आप बोल रहे हैं कि चार्जशीट में सारा कुछ सुनियोजित तरीके से साजिश के तहत कांग्रेस को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है, लेकिन धुआं भी वहीं से उठता है जहां आग होती है। कुछ ना कुछ तथ्य तो ईओडब्ल्यू के हाथ में जरूर लगे होंगे, तब जाकर इतना बड़ा खुलासा किया गया, तब तो इतनी सारी बातें चार्जशीट में लिखी गई। हमारे साथ राजकुमार भी जुड़े हुए हैं। राजकुमार जी, रुपेश जी तो इस पूरे जो आरोप है उसको नकार रहे हैं। आप लोग सिर्फ विपक्ष को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, सरकारी एजेंसियों के जरिए कांग्रेस को और विपक्ष को नीचा दिखाने के लिए, आरोप लगाने के लिए दबाव बना रहे हैं। राजकुमार जी सुन पा रहे हैं? राठी साहब मेरी आवाज, राठी साहब सुन पा रहे हैं? एक बार फिर से संपर्क करने की कोशिश करेंगे, कुछ तकनीकी समस्या है। लेकिन फिलहाल देखिए, कई सारे आरोप लगाए जा रहे हैं। अब यह भी कहा जा रहा है कि राजीव भवन बोरियों में और कार्टून्स में पैसा जाया करता था कस्टम मिलिंग घोटाले का, और इसके साथ साथ होटल्स में पैसा जमा किया जाता था, और हर बार इस जगह को बदल दिया जाता था ताकि किसी को शक ना हो। राठी साहब जुड़ चुके हैं, ठीक है। रुपेश जी से मैं सवाल ले लेता हूं। रुपेश जी, आरोप कई सारे बड़े बड़े लग रहे हैं और सीधे तार जोड़े जा रहे हैं राजीव भवन से। आप कह रहे हैं कि ऐसा चार्जशीट में कहीं पर भी नहीं लिखा कि कांग्रेस के किसी नेता का जिक्र किया जा रहा हो। राजीव भवन में तो तमाम कांग्रेस के नेता ही इकट्ठा होते हैं। ऋषभ जी, जिस प्रकार से कांग्रेस भवन को या कांग्रेस पार्टी को बदनाम करने की नीति छत्तीसगढ़ में या देश में जिस प्रकार से भाजपा की सरकार के इशारों पे हो रही है, ये राजनीति का एक प्रकार से दुरुपयोग, सत्ता का। चलिए, राजनीति का दुरुपयोग हो रहा है, विपक्ष को दबाने की कोशिश हो रही है। राठी साहब सुन पा रहे हैं? जी राठी साहब, रुपेश जी ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं, चार्जशीट में जो जिक्र किया गया है घोटाले का, रुपेश जी तो सिरे से नकार रहे हैं। आप लोग सिर्फ सत्ता में है इसलिए, ट्रिपल इंजन की सरकार है इसलिए विपक्ष को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, सरकारी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर कांग्रेस का कोई साथी इनका जो है रुपेश जी का अगर गलत नहीं है तो डरने की क्या आवश्यकता है? मामला न्यायालय में है और न्यायालय पे तो भरोसा होना चाहिए ना। इनको तो संविधान पर भरोसा नहीं। और सबसे बड़ी बात ऋषभ जी, कांग्रेस जहां भी सरकार बनाती है, क्या छत्तीसगढ़ की बात करूं, क्या मध्य प्रदेश की बात करूं, क्या राजस्थान की बात करूं, घोटाले करने का काम करते हैं। ये घोटाले की एक लंबी लिस्ट है कांग्रेस की। क्या शराब घोटाले की बात करूं, क्या कोयला घोटाले की बात करूं, क्या पीएससी घोटाले की बात करूं, और लगातार आप देख रहे हैं 5 साल में कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ में विकास का काम करने के बजाय घोटाले करने का काम किया। परिणाम सामने। और ईडी राठी साहब, ऋषभ जी, ईडी जो है स्वतंत्र एजेंसी है। राठी साहब, चार्जशीट में क्या कांग्रेस के किसी नेता का जिक्र है क्या? देखिए, चार्जशीट को तो मैंने पढ़ा नहीं है ऋषभ जी, लेकिन जिस प्रकार से बात सामने आ रही है, रुपेश जी कह रहे हैं कांग्रेस के किसी नेता का जिक्र नहीं है, बस ये जिक्र है राजीव भवन में बोरियों से और कार्टून से पैसा जाया करता था। तो राजीव भवन में कोई भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता तो पैसा लेके जाएगा नहीं ऋषभ जी।
भाजपा का कार्यकर्ता तो राजीव भवन पैसा लेके जाएगा नहीं। नहीं, आपको तो ये भी जानकारी होना चाहिए ऋषभ जी, और जानकारी है आपको कि बस्तर का जो एक कांग्रेस भवन है वो भी जो है शराब घोटाले के पैसे से बना है, और ईडी ने उसको भी सील करने का काम किया है। खैर ये तो आरोप लगाया, अभी आरोप सिद्ध नहीं हुआ राठी साहब, इसको अपन ऐसे नहीं कह सकते हैं, ये तो पूरा मामला कोर्ट में है, और जब आरोप सिद्ध हो जाएगा उसके बाद हम आरोपी बना सकते हैं, अभी तो आरोप लगाए जा रहे हैं। ऋषभ जी, ईडी ने जो है कांग्रेस के कार्यालय को सील करने का काम किया है। आरोप तो प्रमाणित होगा कोर्ट में, ये कोर्ट का विषय है। ऐसे तो आरोप राठी साहब आप पर, बीजेपी पार्टी पर भी लगते रहते हैं कि आपके पास एक वॉशिंग मशीन है, दूसरी पार्टी का कोई भी नेता अगर आता है और उस वॉशिंग मशीन में धोया जाता है, बाहर निकलता है, सारे दाग मिट जाते हैं। इस तरीके के आरोप आप पर भी लगते हैं। हालांकि जो चार्जशीट सामने आई है, इसको लेकर क्या कुछ और खुलासे होते हैं, किस तरीके से जो मुख्य आरोपी हैं उन पर शिकंजा पकड़ा जाएगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। बहुत शुक्रिया राठी साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए। रुपेश जी आपका भी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और ऐसी ही ताजा खबरों के लिए लाइक, फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाइए, और हर अपडेट के लिए विजिट कीजिए स्वदेशलाइव.com।